चरणों में और झोंका नीम के डुबो करके। सब काली काली कहने लगे, अब उल्टे सीधे हो करके। सकते नहीं छुपाने से। और ये परम श्रद्धेय भैया सम्मानित कर रहे हैं 201 रुपए से श्री शिशुपाल सिंह विजयपुर से आए हुए, और 51 रुपए विकास यादव भैया बड़े बिजौरी से, 51 रुपए शिवम यादव भैया विकास भैया के मामा के लड़के टपुआ से आए हुए। 51 रुपए सम्मानित कर रहे हैं। 101 रुपए श्री सुनील यादव भैया, 101 रुपए प्रवीण यादव भैया फौजी बिजौरी से, और 101 रुपए सुरेंद्र सिंह खजुरना से आए हुए। भगवान सुख और संपत्ति प्रदान करते रहें, यही मेरी गोविंद से कामना है। और ये माल्यार्पण की है उत्तम यादव भोले भैया के भांजे नगला मोहन से, और ये अभी अभी जो माल्यार्पण करके गए हैं 501 रुपए की माल्यार्पण की है देवांश यादव, सुपुत्र शंटी यादव भैया। तो माल्यार्पण की भगवान से कामना करती हूँ ग्राम बिजौरी वालों पर असीम अनुकंपा भगवान की बनी रहे। सभी देवी देवताओं का आशीर्वाद इनके ऊपर
बना रहे, जो भी इच्छाएं हो दिल की वो पूर्ण हो। माल्यार्पण की है भगवान माला माल बनाए रखे, यही अभिलाषा और आकांक्षा है। बोलिए बाल कृष्ण भगवान की। आज बड़े बड़े ज्योतिषी वेद आए लेकिन राधा को ठीक नहीं कर पाओ, तो ललिता बोली मैया कीर्ति से कि हम नाम को लेवे गुजारे जो राधा को डसके गो है। कीर्ति बोली काय मजाक कर रही, वो नांग खाए के गो बामी में घुस गो होएगो, अब कहां धरो। तो मैया यशोदा के द्वारे पहुंची, बोली मैया हाँ बिटिया, मैया यशोदा हाँ बिटिया।